بسم الله الرحمن الرحيم ولو تقبل علينا بعض الأقاويل لأخذناه من باليمين ثم لقطعنا منه الوتين رب العالمين احکم الحاکمین کے لیے ہمہ قسم کی تعریفات تسبیحات اور بابرکت کلمات خاص ہے درود و سلام ہوں میرے اور آپ کے محبوب اور غمخوار پیغمبر سید کائنات سید ولد آدم تاجدار حرامین خاتم النبیین رحمت للعالمین رؤوف الرحیم امام اعظم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی پر جن کی زندگی کا ہر پہلو ہمارے لیے قابل تکریم واجب العمل اور قابل حجت ہے۔ جو ہمارے لیے رشد و ہدایت کا ذریعہ بن کر اس دنیا میں تشریف لائے، جن کی سیرت طیبہ ہم سب کے لیے اسوہ حسنہ کامل اور مکمل نمونہ کی حیثیت رکھتی ہے۔ حضرات گرامی، انشاءاللہ الرحمن قرآن کریم کی جو آیات میں نے خطبہ جمعہ میں تلاوت کی ہے، سورہ نجم اور اسی طرح ایک اور مقام سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلنے والے الفاظ، ان کی اہمیت، ان کی افادیت اور ان پر عمل، ان کو اپنانا، یہ کس قدر اہمیت کا حامل ہے اور انکار کرنے والے کا انجام کیا ہوگا۔ کیونکہ ہم یہ یقین، ایمان اور اعتماد رکھتے ہیں کہ جس طرح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات آخری ہے، اسی طرح آپ کی بات بھی آخری ہے۔ جس طرح آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، اسی طرح سونے محبوب کے بعد، اللہ کے رسول کے بعد کسی کی بات دین کا درجہ نہیں رکھتی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی زبان مبارک سے نکلے ہوئے الفاظ کو بھی وحی سے تعبیر کیا گیا ہے۔ ایک وحی وہ تھی جو جناب جبرائیل امین تشریف لاتے تھے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وحی لے کر اللہ کے حکم سے، جسے کلام اللہ کہا جاتا ہے، جو ہمارے پاس مکمل ہے اور جس کی حفاظت کا ذمہ خود رب العالمین نے لیا ہے۔ ایک یہ وحی ہے، اسے وحی جلی بھی کہا جاتا ہے اور اسے وحی متلو بھی کہا جاتا ہے۔ وحی جلی واضح اور روشن ایک کتاب کی شکل میں، وحی متلو جس کی تلاوت کی جاتی ہے۔ ایک وحی خفی ہے، جسے وحی غیر متلو بھی کہا جاتا ہے۔ وحی خفی جو اللہ دل میں القاء کر دے سونے نبی کے، اور غیر متلو بھی کہا جاتا رہا ہے، بلکہ محدثین نے تو اب اس کو مطلوب ہی قرار دیا ہے۔ اور حقیقت ہے وحی خفی جو اللہ دل میں آپ کے بات ڈال دے، ہم غور کریں کہ ہم کوئی کام کرنے لگیں، بسا اوقات اللہ کی طرف سے دل میں ایسی بات آ جاتی ہے، دماغ میں ایسی بات آ جاتی ہے، بندہ کسی برے انجام سے بچ جاتا ہے۔ بندہ کہتا ہے کہ یار، اللہ نے میرے دماغ میں بات ڈال دی، ورنہ میں نے تو پھنس جانا تھا۔
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिलो दिमाग में अल्लाह ने जो बातें डाली हैं, जो लिखा की हैं, जिनका इल्का हुआ है, आपकी बात और फिर हमारी बात, आपके दिलो दिमाग में बातें डाली जाना अल्लाह की तरफ से और हमारे दिलो दिमाग में डाले जाना, ज़मीन व आसमान का फ़र्क है। हम अपनी बात पर तो बड़ा यकीन रखते हैं और कहते हैं कि मैंने बड़ा मार का सर किया है, मेरे दिमाग में ये बात आ गई तो मैंने ये कर दिया। अपने आप को तो मुफक्किर, दानश्वर, तज्ज़िया निगार और अकले कुल का मालिक समझें और समझे कि मैं बड़ा दूर अंदेश हूँ, मुझे तो आगे की भी कई खबरें हैं और मैं जानता हूँ इसके बाद क्या होगा। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो अल्लाह ने आपके दिल में बातें डाली, क्यों आपके दिल और दिमाग में खैर की बातें थी, शर तो था ही नहीं, इसका तसव्वुर भी नहीं था। आपका सीना मुबारक दो मरतबा चाक किया गया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत दो फरिश्ते आए, तफसील में नहीं जाता, आपके दिल को निकाला गया और वो तश्त, वो थाल लेकर जिसमें पानी था उसके साथ धोया गया, फिर आपके सीना मुबारक में रख दिया गया। अल्लाह ने हर किस्म की मैल कुचैल से आपको पाक बना दिया। जिस तरह आप सूरत के एतबार से आला थे, आप सीरत और किरदार के एतबार से भी आला थे। जिस तरह सोने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी सूरत दिलकश नज़र आती थी, आपकी सीरत भी दिलकश नज़र आती। ये हसद, ये कीना, ये बुगज, ये मुनाफ़कत, ये कदूरत, ये नफ़रतें, ये गीबत, ये चुगली, ये मुआशरती बुराइयाँ और ये बदगुमानियाँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर इसका तो तसव्वुर भी नहीं था। ये तो हमारे अंदर पाई जाती हैं, ये तो हमारी बदबख्ती है कि हम इनको अपनाए रखते हैं। बुरे ख्यालात का आ जाना इंसान के बस की बात नहीं, लेकिन उन पर चल पड़ना, उन पर अमल करना, इससे गिरफ्त होगी, इससे पकड़ होगी। तो मैं अर्ज़ कर रहा हूँ, ये वही खफ़ी और वही गैर मतलू जिसे कहा जाता है, बल्कि अब तो मैंने अर्ज़ किया वही मतलू भी कहा जाता है। क्यों? जिस तरह कुरान की तिलावत होती है, अब नमाज ही हम ले लें, नमाज के अंदर हदीस की तिलावत मुहद्दिसीन फुकहा ने लिखा है कि ज़्यादा होती है और ये हकीकत है। नमाज में हम पढ़ते हैं सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नमाज में हम पढ़ते हैं अल्लाहुम्मा बाइद बैनी, ये दुआ इस्तफ्ताह वगैरह पढ़ते हैं। ये कुरान में तो नहीं, ये हदीस में है। नमाज में हम पढ़ते हैं, कुरान में क्या है जो हम पढ़ते हैं नमाज में? क़याम सूरह फातिहा या कुछ चंद एक आयात जो हम पढ़ते हैं, है कुरान की तिलावत भी नमाज में, हदीस की तिलावत भी नमाज में, लेकिन कुरान की तिलावत नमाज में कम है, हदीस की तिलावत ज़्यादा है। करने वाले तो माशाल्लाह इसका भी बड़ा अहतमाम करते हैं, और हमें इनफरादी नमाज में जब हम पढ़ रहे हों, हमें तवील तरीन, लंबी तरीन सूरतें पढ़नी चाहिए क़याम में भी। लेकिन अमूमी तौर पर क्या होता है, क्योंकि हम तो फ़राइज़ बड़ी मुश्किल से अदा करते हैं, अल्लाह हमें तौफीक दे, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तालीम दी है उसके मुताबिक जो हमारा अमल है, मुसलमानों का मामूल है, अब रकू में पढ़ते हैं सुबहाना रब्बी अल अज़ीम या दीगर दुआएं हैं, सजदे में पढ़ते हैं सुबहाना रब्बी अल आला या इसके मुतबादल दीगर दुआएं हैं, इसी तरह रकू के बाद की दुआएं, दो सजदों के दरमियान की दुआ, इसी तरह तशहुद की दुआएँ, दुरूद शरीफ समेत, ये सब कुछ कहाँ से लिया हमने? ये हदीस में है, कुरान में नहीं है। यानी ये हदीस की तिलावत नमाज में हो रही है, हदीस की तिलावत नमाज में हो रही है, और एक एक लफ्ज़ पढ़ने से अल्लाह कितनी नेकियां और ये दुआएं हैं जो हम अपने लिए मांगते हैं। मैं बात को मुख्तसर करता हूँ, हम ईमान रखते हैं, जिस तरह कुरान पर ईमान रखना ज़रूरी है, इस तरह सोने नबी की बात आपकी हदीस पर ईमान रखना ये भी लाजम और ज़रूरी है, और सुन्नत भी इसी चीज़ का नाम है कि आपकी बात जब हम अमली तौर पर अपनाते हैं, हम कहते हैं हमने अपने आप की सुन्नत पर अमल किया है। हदीस का माना बात, और बात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, खास हो गया लफ्ज़ हदीस, हम आपके साथ बोलते हैं। कुरान को भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हदीस कहा है, अल्लाहु नज़्ज़ला बिअहसन अलहदीस, और इसी तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को भी हदीस करार दिया है, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान को ना मानने वाला, आपकी हदीस पर अमल ना करने वाला, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसको मुनाफिकीन से ताबीर किया है। वैज़ा क़ीला लहुम तआलू इला मा अनज़लल्लाहु वइलर रसूल रअयतल मुनाफिकीना
यसुद्दून अनका सुदूदा, जब उनको कहा जाता है कि आओ अल्लाह की तरफ जो अल्लाह ने नाजिल किया है और रसूल की तरफ, तो आप मुनाफ़िकों को देखेंगे। मुनाफ़िकों की कैफियत हज़रात गिरामी कुरान ने तफसील से बयान की है। इसी तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि प्यारे नबी, वो शख्स मोमिन ही नहीं, वो औरत मोमिना ही नहीं जो आपके फैसले को ना माने। वमा कान अली मुमिन वला मुमिनत इज़ा कज़ल्लाहु व रसूलहु अन यकून लहुमुल खियार। वो मोमिन ही नहीं, वो मोमिना ही नहीं जो आपके फैसले को ना माने। अब कितने फैसले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किए हैं तो हम इनकारी करते हैं। एक होता है कि मेरी अपनी लापरवाही या गफलत है, लेकिन मैं ईमान रखता हूँ कि यार मसला ठीक है। यहाँ तो ये मसला ये है कि यहाँ तो माना ही नहीं जाता, कई ऐसी रिवायात का इनकार किया जाता है। इनकार हदीस के कई रूप हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के मुनकरीन कई तरह के हैं। एक तो वो हैं जिन्होंने सिरे से इनकार कर दिया, हम नहीं मानते हदीस को, सिर्फ कुरान ही कुरान है, कुरान में सब कुछ बयान हुआ है, ये तो गुमराह फिरका है। इनकी खबर उसी तरह लेनी चाहिए थी जिस तरह कादियानियों की खबर ली गई थी, भुट्टो के दौर में जिस तरह कादियानियों की खबर ली गई थी, इनकी खबर भी होनी चाहिए थी। क्यों ये कुल्ली तौर पर हदीस का इनकार करते हैं, कहते हैं नहीं जी हदीस का तो कोई वजूद ही नहीं है, जबकि हमने कुरान में हुक्म है नमाज का, रोज़े का, हज का, ज़कात का, जिहाद का, और इसी तरह विरासत के मसाइल हैं, निकाह और तलाक के अहकाम हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुजमल बयान फरमाए हैं, हुक्म दिया है, तफसील उसकी हदीस में है। तलाक की क्या कैफियत हो, इद्दत कितनी होती है, और इसी तरह दीगर मसाइल हैं, विरासत की तफसील, जिहाद की तफसील, ज़कात की तफसील, नमाज की, रोज़े की, ये सब कुछ कहाँ है, हदीस में है। कुरान में तो मोटा मोटा हुक्म है कि नमाज पढ़ो, रुकू कैसे करना है, सजदा कैसे करना है, ये सब कुछ हदीस में है। तो मैंने अर्ज़ किया हदीस जो है इसके बगैर, तो हदीस ने ही हमें बताया कि ये कुरान है, हदीस है प्यारी नबी की बात, और प्यारी नबी ने आकर फरमाया था कि लोगों ये कुरान है, गोया कि हदीस ने बताया कि ये कुरान है, हमें नहीं पता था। हदीस पर ईमान और यकीन ये ज़रूरी है। कुरान का मुनकर भी मुसलमान नहीं, हदीस का मुनकर भी मुसलमान नहीं है, ये एक अलग बात है, ये एक अलग मौजू है कि इसकी खबर नहीं ली गई इन लोगों की, जिस तरह कादियानियों की खबर ली गई थी, इनकी भी खबर ली जाती है। कुल्ली तौर पर हदीस का इनकार करती हैं और इस तरह के मजाक उड़ाते हैं कि बंदा अकल दंग रह जाती है कि लो जी आप तो हर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर बात को वही कहते हैं, आपकी आप तो कहते हैं कि ये भी सुन्नत है, ये भी सुन्नत है, ये तो बाद में जमा की गई, ये तो आपके जाने के बाद ज़खीरा या हदीस आपने बना लिया, गाढ़ लिया, नऊज़ बिल्ला, ये तो ऐसा था ही नहीं, इतनी बड़ी थे, इतनी ज़्यादा तो हदीसें थी नहीं, इस तरह के इतराज़ात, शकूक व शुबहात पैदा करके, तो फिर इस तरह जनाब उसका इनकार ही कर दिया कि नहीं हदीस का नऊज़ बिल्ला कोई वजूद ही नहीं है। और ये फितने जितने भी हैं उनमें से ये संगीन तरीन फितना ये मुनकरीन हदीस का है। ये तकरीबन 70 साल पहले मौर्रखीन ने लिखा है, मौलवी अब्दुल्ला चकड़ालवी साहब थे, उन्होंने सबसे पहले इस फितने का आगाज़ किया है, उसके दीगर रुफ़का ने, और जब मगरबी पाकिस्तान में हाई कोर्ट में वहाँ के एक जज थे, उन्होंने बड़े अजीबोगरीब किस्म के एतराज़ात हदीस पर किए, उनका नाम था मियाँ मोहम्मद शफ़ी, उन्होंने अजीब बातें की, उन्होंने कहा देखो जी नऊज़ बिल्ला नऊज़ बिल्ला नऊज़ बिल्ला, ये तो शर्म वाली बातें हैं कि हज़रत आयशा ने गुसल का तरीका बयान किया, हज़रत उम्मे सलमा ने गुसल का तरीका बयान किया, ये प्राइवेट बातें इस तरह की क्यों बयान की जाती, लिहाजा हम हदीस को नहीं मानते। क्यों, अकल से काम लिया, अपने दिमाग से काम लिया, अकल से दीन को समझते हैं, अकल से दीन बनाना बनाने वाला मुजरम है। यही तो फरमाया था अलीउल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने, अगर अकल की अहमियत होती दीन में तो मेरी अकल तो कहती है कि मौज़ों के नीचे से मसा होना चाहिए, जराबों के और मौज़ों के नीचे से मसा होना चाहिए, क्यों, गंदी नीचे होती है, नीचे से होती है ना। तो हज़रत अली कहती हैं अकल का कोई दखल नहीं है, मैं अपनी अकल को दफन करता हूँ। कौन कहते हैं, शेर खुदा अली उल मुर्तज़ा, मैं सोने नबी की बात को लेता हूँ कि आपने फरमाया मसा ऊपर से करो, हम ऊपर से करेंगे। इसी तरह ये जस्टिस साहब जो थे, इन्होंने अकल से काम लिया, अपनी अकल को सामने रखा कि नऊज़ बिल्ला जी ये प्राइवेट बातें
बयान करने की क्या ज़रूरत थी, ये तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपना मामला था। अब जो जिस तरह मर्ज़ी चाहे गुसल करे, ये अपने अपने ये जो जितने भी अफ़आल हैं ये जैसे दिल करता है करते चले जाएं। नहीं, हम कहते हैं कि हर तरीका नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेंगे। यही वजह हज़रत सलमान फ़ारसी ने कहा था, उन्होंने फरमाया था जब इतराज़ करने वालों ने कहा तुम्हारे नबी तो तुम्हें बैतुल खला जाने के, वाशरूम जाने के भी तरीके बताते हैं। उन्होंने कहा अल्लाह का फ़ज़ल है, अल्लाह ने वो महबूब अता फरमाया जिसने ज़िंदगी का हर रंग डंग तरीका और सलीका सिखाया है। तो फिर ऐसे हजरात जिन्होंने इस तरह के फजूल किस्म के इतराज़ात किए, जवाब देने वालों ने भी मुंह तोड़ जवाब दिए हैं। फबुहितल्लज़ी कफर, काफिर और मुनकर हक्के बक्के रह गए, उनके मुंह बंद हो गए। शेखुल हदीस मौलाना इस्माइल सल्फ़ी रहमतुल्लाह ताला ने, उन्होंने इस पर बड़ी अच्छी रोशनी डाली है, हुज्जियत हदीस उनकी किताब पढ़ने वाली के हदीस की अहमियत क्या है। एक तो है, मैंने अर्ज़ किया मुनकरीन हदीस, ये हमारे जो इख्तलाफात हैं, ये हमारे बरेलवी भाई, ये देवबंदी भाई, ये अहले हदीस भाई, इनके इख्तलाफात कुछ और नौइयत के हैं। हदीस को तो सारे कहते हैं, कोई भी नहीं कहता भी मैं हदीस का मुनकर हूँ, लेकिन ये ऐसा फ़िरका है ये कहता है कि हम हदीस को मानते ही नहीं, इनकी ख़बर उसी तरह होनी चाहिए थी जिस तरह कादियानियों की। अच्छा, मौलाना इस्माइल सल्फ़ी रहमतुल्लाह अलैह ने उन्होंने फिर जवाब दिया बड़े खूबसूरत अंदाज से। उन्होंने कहा देखो जज साहब, आप एक जज हैं, जिना बिल जबर के वाकयात और इसी तरह नामर्दी के वाकयात या कई एक ऐसे वाकयात होते हैं, तो क्या आप उसको खोलते नहीं हैं, फिर तफ्तीश नहीं करते, और जो जालिम होता है उसको कैफरे किरदार तक नहीं पहुंचाते, उसको उसके जुल्म की और जबर की सज़ा नहीं देते, वहाँ फिर आप ये राज क्यों फाश करते हैं, ये प्राइवेट बात है, आप रहने दें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बातें हैं, आपके खलवत के जो मसाइल उम्महातुल मोमिनीन ने बयान किए हैं, वो है तालीम के लिए, ताल्लुम के लिए, सीखने के लिए, सिखाने के लिए। अब सैयदा आयशा या सैयदा उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कोई अवामी इज्तिमाआत में तो ये बयान नहीं की, जहाँ कोई मखलूत माहौल हो, नऊज़ बिल्लाह। उन्होंने सिखाया है ख़वातीन को, और ख़वातीन ने आगे नशर किया है ख़वातीन को। इसीलिए तो हम कहते हैं कि जहाँ मर्दों की तालीम लाजमी है, वहाँ औरतों की तालीम भी लाजमी है, शायद इससे भी ज़्यादा है। इसीलिए कहने वाले कहते हैं एक मर्द की तालीम एक फ़र्द की तालीम है, जबकि एक औरत की तालीम पूरे ख़ानदान की तालीम है। औरतों का वफद आया था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, अल्लाह के रसूल हमारे लिए भी कोई टाइम मुकर्रर करें, मर्द दीन सीखते रहते, फिर आपने औरतों के लिए भी औकात मखसूस किया, और दरमियान में पर्दा हायल होता था, आप औरतों को मसाइल बताते थे। हज़ारों और लाखों की तादाद में मदारस मसाजद जहाँ गुसल के मसाइल, जनाबत के मसाइल और इसी तरह खलवत के मामले सिखाए जाते हैं, समझाए जाते हैं, और अल्लाह का फजल है सीखने वाले गैरत से सीखते हैं, समझते हैं, संजीदगी से सीखते हैं, इसको मजाक नहीं समझते। लेकिन ये ऐसे बदबख्त हैं, इन्होंने कहा जी ये प्राइवेट बातें करने का क्या तुक बनता है, अगर ये तुम्हारा इतराज़ लिया जाए, तुम्हारा इतराज़ तो नऊज़ बिल्लाह कुरान पर भी आएगा। क्यों? सैयदा मरियम सिद्दीका अलैहिस्सलाम कि अल्लाह ने उस बच्चे के जरिए गवाही दिलवाई, उन्होंने क्या कहा, क्या फरमाया था, वलम यम ससनी बशर, मुझे किसी बशर ने नहीं छुआ। अब आप नौजबिल्ला सैयदा मरियम सिद्दीका अलैहिस्सलाम पर भी इतराज़ करेंगे, और इसी तरह कुरान में है निसाउकुम हर्सुल्लकुम फातू हर्सकुम अन्ना शितुम, औरतें तुम्हारी खेतियाँ हैं, जहाँ से मर्जी चाहो आओ। तफसील में नहीं जाता, यानी इन बदबख्तों का अगर एतराज़ हदीस पर है तो फिर तो कुरान पर भी आएगा, फिर क्या कुरान के भी मुनकर हो जाओगे। हम ये कहते हैं, हम अहले सुन्नत लोग, कि हदीस का मुनकर मुसलमान नहीं है। जिस तरह आपकी ज़ात आखिरी है, आपके बाद कोई नबी नहीं आएगा, आपकी बात भी आखिरी है, आपकी बात के मुकाबले में किसी दूसरे की बात को हम अहमियत नहीं देंगे। एहतराम सभी का करेंगे, मोहब्बत सभी से रखेंगे, अकीदत सबसे करेंगे, नफ़रत किसी से नहीं। मगर हम कहते हैं होते हुए मुस्तफ़ा की गुफ्तार मत देख किसी का कौलो किरदार। जवेद अहमद गांधी साहब एक बहुत बड़े स्कॉलर हैं,
उन्होंने भी कई किस्म के एतराज़ात किए हैं, कई किस्म के एतराज़ात किए हैं। वो वाज़े तौर पर ऐसे खुलकर सामने नहीं आए कि ये मुनकर हदीस है, लेकिन उन्होंने पता क्या उनका तरीका है वारदात, वो ऐसे करते हैं कि अपनी मतलब की कोई हदीस ले ली, बाकी सब का इनकार कर दिया। अब दाढ़ी है, ये दाढ़ी जो उम्मत मुसलमा का अजमाई इत्तेफाकिया मसला है, इसमें तो कोई इख्तलाफ नहीं। कोई कहता है देवबंदी बरेलवी वाले जिसको कहे कि भाई दाढ़ी इस्लाम में नहीं है और ये 125,000 पैगंबरों की सुन्नत है, गांधी साहब क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि नहीं, दाढ़ी रखनी रख लो, नहीं रखनी ना रखो, इस सुन्नत को ही नहीं। जिस तरह कोई मर्जी आपके अकवाल अफाल जो हैं उनकी नऊज़ बिल्ला कोई अहमियत नहीं, कई ऐसी जगह पर उन्होंने ऐसे कहा है, और कई इस तरह की चीज़ें हैं उन्होंने हर एक को बस इजाज़त दी है कि हर बंदा मुफ्ती है, स्कॉलर है, मुज्तहिद है, जो जैसे चाहता है करता चले, बस सिर्फ कुरान ही कुरान है, हदीस नहीं। और वो इसी तरह वो मौसीकी वगैरह को भी कहते हैं कि दिल बहलाने के लिए आप सुने जो मर्ज़ी करें। नौजवानों को, भाइयों को, तमाम मुसलमानों को चाहिए कि ख़बरदार रहें ऐसे लोगों से, इलम की छाप लगाकर और बातें कर लेना और तरह तरह की, वो बड़ी जल्दी लोग मुतासर होती हैं, लो जी फलां बंदा बात करता है मैंने पहली दफ़ा सुनी, सिर्फ उसकी चंद एक बातों से बहक जाना, चाहे वो जितना मर्जी कुरान के ख़िलाफ़ उसके पास इस्तदलाल हो, कुरान का इनकार करता जाए, हदीस का इनकार करता जाए। कई एक इस तरह के लोग आए हैं जिन्होंने तरह तरह के एतराज़ात किए हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, और दर हकीकत इन लोगों को रास्ता किन्होंने दिया है? वो कुछ कमज़ोरियाँ हमारी मुसलमानों की हैं कि हमने इनके लिए चोर दरवाज़े खोले हैं, वो हम चोर दरवाज़े बंद करें। वो चोर दरवाज़े क्या हैं? मिसाल के तौर पर एक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वाज़े तौर पर एक फरमान है, उस फरमान की मुखालफत करते हुए हम कहेंगे जी देखो मसला ठीक है, हदीस ऐसे ही है, पर मैं क्या करूं, मैं फलां इमाम साहब का मुकल्लिद हूं, ये एक चोर दरवाज़ा है जो हमने उनको दिया है, वो मैं तो फलां इमाम का मुकल्लिद हूं, इसलिए कुरान की आयत ऐसे ही है, मौलवी साहब मसला ठीक है लेकिन मैं फलां इमाम का पैरोकार हूं। हमें शर्म महसूस करनी चाहिए और करें इस पर शर्म और शर्मिंदगी, और अल्लाह से मुआफ़ी मांगे कि कुरान की आयत हो, हदीस हो, और हम कहें कि नहीं नहीं मैं फलां इमाम साहब का मुकल्लिद हूँ, जबकि इमाम साहब की तो ये तालीम थी ही नहीं। इमाम साहब की तालीम क्या थी? आप इमाम अबू हनीफा को पढ़ें, आप इमाम शाफी को पढ़ें, आप इमाम मालिक को पढ़ें, आप अहमद बिन हम्बल को पढ़ें, आप इमाम जाफ़र सादिक को पढ़ें, ये मशहूर फ़िका के इमाम हैं। अल्लाह सब पर अपनी रहमत की बरखा नाजल फरमाए, सब हमारे लिए काबिल एहतराम है। हम किसी एक को बढ़ा चढ़ा कर बयान नहीं करते और दूसरों की नफ़ी नहीं करते, क्यों? जब मैं अपने इमाम, मैं अगर इमाम शाफी की या इमाम मालिक की तकलीद करनी शुरू कर दूं, दूसरों की तो नफ़ी हो गई कि गोया कि मेरा इमाम बड़ा है, मेरा फलां इमाम ये कहेगा मेरा इमाम बड़ा है, दूसरा कहेगा मेरा इमाम बड़ा है, तीसरा कहेगा मेरा इमाम बड़ा है, ये तो इमामों में फिर तफरीक डल गई। जिस तरह नबियों में तफरीक डालना हम पसंद नहीं करते, ला नुफर्रिकु बैना अहदिम मिर रुसुली, कमाल अल्फाज बोले थे मुहक्किकुल असर मौलाना इरशादुल हक सरी हाफिज़ाहुल्लाह कि जिस तरह हम इमाम रसूलों के दरमियान इफ्तराक पसंद नहीं करते, इख्तलाफ पसंद नहीं करते, उनके दरमियान इस तरह की बहस नहीं उलझाते कि हम आपस में बहस नहीं उलझाते कि एक दूसरे की तफरीक एक को बढ़ा चढ़ा कर कि देखो जी इमाम मालिक तो सबसे बड़े हैं, दूसरों की फिर गोया के तहकीर हो गई, नफ़ी हो गई। इमाम शाफी दूसरा कहेगा इमाम शाफी सबसे बड़े हैं, तीसरा कहेगा अहमद बिन हम्बल बड़े हैं, चौथा कहेगा नहीं इमाम अबू हनीफा बड़े, पाँचवा करेगा इमाम जाफर सादिक बड़े। हम कहते हैं ये सारे काबिल एहतराम हैं, इन सब को हम कदर की एहतराम की निगाह से देखते हैं, मगर होते हुए मुस्तफ़ा की गुफ्तार मत देख किसी का कौलो किरदार। जब सोने नबी की बात आ गई, इमाम अबू हनीफा और इमाम मालिक अहमद बिन हम्बल ये सभी फरमाते हैं कि हमारी बात हमसे गलती हो सकती है, अगर हमारी बात रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात के ऑपोजिट हो, हमारी बात को छोड़ दो, प्यारे नबी की बात को लो। इमामों की तालीम तो ये है, तो उस इमाम के लड़ क्यों ना लग जाएं, उस इमाम का लड़ क्यों ना पकड़ लें, उस इमाम के पीछे क्यों ना चले जिस पर किसी का कोई इख्तलाफ नहीं है, और जिस इमाम की बात ना मानने वाला, कुरान कहता है वमा कान अली मुमिन वला मुमिनतिन इज़ा कज़ल्लाहु व रसूल,
जिस इमाम की बात ना माने तो बंदा मोमिन नहीं रहता, औरत मोमना नहीं रहती। वो कौन है? सोने नबी हैं, जिनको हम इमाम नहीं कहते सिर्फ, बल्कि हम कहते हैं इमाम आज़म हैं, सबसे बड़े इमाम हैं। यही वजह थी शेखुल कुल सैयद नज़ीर हुसैन मुहद्दस दहलवी बर्रे सगीर पाको हिंद के किबार उलमा फुकहा के उस्ताद, शेखुल कुल सब के उस्ताद, यानी कि उस दो वक़्त में वो फरमाया करते थे जब कोई उनके सामने हदीस के मुकाबले में कहता कि नहीं जी इमाम साहब हदीस तो ऐसे ही है, मसला ऐसे ही है, मगर हम फलां इमाम के मुकल्लिद हैं, हम फलां के मानने वाले हैं, बरहम हो जाते, नाराज़ हो जाते, कहते देखें बात सुने भाई, इमाम साहब मुझसे बड़े हैं, इमाम साहब मेरे दादा से भी बड़े हैं, इमाम साहब मेरे फलां से भी बड़े हैं, लेकिन इमाम साहब रसूलुल्लाह से बड़े नहीं हैं। यही वजह है हज़रत अल्लामा शहीद रहमतुल्लाह अलैह ने बड़ी खूबसूरत बात इरशाद फरमाई थी चन्योट में, जब बरेलवी देवबंदी अहले हदीस तमाम मुकातबे फ़िक्र के हत्ता के शिया हज़रात भी तमाम का इज्तिमा था, किस मौजू पर? ख़त्म नबूवत पर, क्यों? इतफाक़िया मसला है। हज़रत अल्लामा शहीद रहमतुल्लाह अलैह ने तकरीर के दौरान सबसे मुखातिब होकर कहा, उन्होंने कहा ये तो कन्फर्म है कि कादियानी काफिर हैं, क्यों? उन्होंने नबी के मुकाबले में मिर्ज़े को पेश किया, वो तो काफिर हुए। उन्होंने कहा उलमाए किराम, मैं बड़े अदब से एहतराम से एक सवाल आपसे भी करता हूँ, वो सवाल ये है, उन्होंने तो नबी के मुकाबले में ग़ुलाम अहमद कादियानी को काफिर करार दिया, और आप लोगों ने नबी के मुकाबले में इमाम अबू हनीफा की, इमाम शाफी की, इमाम मालिक की, इमाम अहमद बिन हम्बल की, इमाम जाफिर सादिक की बात को पेश किया कि नहीं जी मसला तो ठीक है लेकिन इमाम साहब के मुकाबले। प्यारे भाइयों, सब खामोश हो गए। देखें हम वही बात, जिस तरह सोने नबी की ज़ात आखिरी है इसी तरह सोने नबी की बात भी आखिरी है। इमाम साहब बड़े हैं, काबिल एहतराम हैं, मुझसे बड़े हैं, काबिल एहतराम मेरे बाप से बड़े हैं, लेकिन रसूलुल्लाह से बड़े नहीं है। रसूलुल्लाह इमाम ही नहीं बल्कि इमाम आज़म है। जिस तरह आपकी ज़ात आखिरी है इसी तरह आपकी बात आखिरी है। इमामत इमामों की बेशक बजा है, अतात के लायक फ़कत मोहम्मद मुस्तफ़ा हैं, होते हुए मुस्तफ़ा की गुफ्तार, मत देख किसी का कौलो किरदार। हम ये अपने अंदर ये गलतियां जो पाई जाती हम भी अपनी इस्लाह करें ताकि ये चोर दरवाज़ा पक्का पक्का बंद हो जाए। और वो लोग जो हदीस का इनकार करते हैं कि नहीं जी हदीस तो है ही नहीं, नौज़ बिल्ला हदीस में तो इस तरह की उरियानी वाली बातें बयान हुई हैं, शर्म आती है। वो मैंने शुरू में अर्ज कर दिया, वो तो फिर उनका इतराज़ तो कुरान पर भी आएगा, क्या नौज़ बिल्लाह हम कुरान का भी इनकार कर? नहीं, वो दीन इस्लाम को अपनी अकल से समझते हैं, अपने फहम से समझते हैं। दीन इस्लाम को समझना है सहाबा के मनहज के मुताबिक। सहाबा और अहले बैत ने जिस तरह समझा है, हज़रत अली का वो खूबसूरत कलीमा सामने रखें हर वक्त, दीन अकल का नाम नहीं है। अगर अकल का नाम होता, अकल की कोई दखल अंदाजी दीन में इसकी कोई अहमियत होती तो मसा ऊपर से करने की बजाय नीचे से करना होता, मैं ये बेहतर समझता हूँ, लेकिन मैं अपनी अकल को दफन करता हूँ। क्यों? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऊपर से सिखाया। ये आइम्माए किराम की, मुहद्दिसीन की, फुकहा की, औलिया की तालीम तो ये थी, मगर हम मुजरम हैं, हमने किसी और अंदाज से पेश किया है। ये जो जो कुछ हो रहा है दीन के नाम पर, खराफात, बिदआत, शिर्क, इमामों की तालीम तो ये नहीं थी, ये बुज़ुर्गों की तालीम तो ये नहीं थी, ये तो हमने खाने के लिए नित नए उसूल निकाले। वो उसने तो फिर वाज़े तौर पर डॉक्टर आमर लियाकत ने कह दिया था ना, जब उनसे कहा गया कारी खलील रहमान जवेद हाफिज़ा अल्लाह, उन्होंने कहा कि फिर आप पीर अब्दुल कादिर जिनानी साहब रहिमहुल्लाह को क्या नौज़ बिल्लाह गुनहगार समझते हैं? उन्होंने कहा नहीं जी। उनका फिर 11वीं क्यों देते हैं हर दफ़ा? उन्होंने कहा जी बिरयानी खाने के लिए। अगर हम ये पेट वाले मसले ही रखें तो यकीन जाने के मैं और आप हम मुजरम हैं, मैं भी आप भी, हम सब अपनी इस्लाह करें, ऐसे चोर दरवाजे बंद करें जिससे किसी दूसरे को तकवीयत मिलती हो, ऐसे चोर दरवाजे बंद करें जिस तरह सोने नबी की ज़ात आखिरी है इसी तरह आपकी बात भी आखिरी है, होते हुए मुस्तफ़ा की गुफ्तार, मत देख किसी का कौलो किरदार। अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाए।